जी दोस्तों, ये हम तितलियाँ तैयार कर रहे हैं। आप देख सकते हैं, हमने अभी ये देखें, ये वो सादी पड़ी हैं, हम इन पे वर्क कर रहे हैं। और यूँ ही ये तैयार होगी इंशाल्लाह हम आपको इनके डिज़ाइन जो है ये आपको दिखाएंगे। आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, पीके ट्रैक आर्ट्स प्रोडक्शन को, और लाइक करें और कमेंट दें, और हम जो भी अच्छी चीज़ें बनाएंगे वो आपको हम दिखाएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम ये बना रहे हैं जी तितली। और आस्ता आस्ता हम इसकी डेकोरेट करेंगे जी। और ये आप हमारी मेहनत देखें। आप हमारी मेहनत को ज़रूर देखें। ये हमारे लिए आपकी हौसला अफजाई होगी। देख सकते हैं आप। आप जी दोस्तों, तो ये आप देख सकते हैं, ये हम वर्क कर रहे हैं और ये आखिरी मराइल की तरफ जा रही हैं। ये देखें आप, ये हम फुल वर्क कर रहे हैं इस पे। जी दोस्तों, ये देखें, ये अभी हम एक तितली पर वर्क कर रहे हैं।